हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हार्ट साउंड के बारे में पढ़ेंगे, यानी हृदय की ध्वनि के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, हमारा हृदय प्रत्येक हृदय चक्र यानी कार्डियक साइकिल के दौरान 4 प्रकार के ध्वनि को उत्पन्न करता है। ये कौन कौन से हैं? पहला लव साउंड, यानी इसे S1 साउंड भी बोलते हैं। दूसरा डब साउंड, इसे S2 साउंड भी बोलते हैं। और जो नेक्स्ट 2 साउंड है वो कौन कौन सा है? थर्ड एंड फोर्थ साउंड। तो ये हमारे 4 साउंड हो गए जो हृदय अपने हृदय चक्र के दौरान उत्पन्न करता है। तो अब आइए इन चारों को एक एक करके हम लोग इसका डिटेल पढ़ लेते हैं। तो पहला देखिए, प्रोड्यूस्ड व्हेन बाइकास्पिड एंड ट्राइकास्पिड वाल्व क्लोज्ड। ये कब प्रोड्यूस हो रहा है? जब हृदय के बाइकास्पिड और ट्राइकास्पिड वाल्व क्लोज्ड हो रहे हैं। देखिए, ये जो फिगर में ये यही आपका बाइकास्पिड और ये ट्राइकास्पिड वाल्व होता है। जब ये क्लोज्ड होता है तब लव साउंड प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट देखिए, इट इज़ लॉन्ग सॉफ्ट एंड लो पिच्ड साउंड, यानी इसका मतलब ये होगा इसकी जो पिच्ड होती है वो लो होती है लेकिन लंबे समय के लिए होती है, यानी इसका इंटेंसिटी कम होता है लेकिन लंबे समय के लिए होता है। नेक्स्ट क्या है? इट इज़ हियर्ड बाई स्टेथोस्कोप, यानी इसे स्टेथोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसकी सहायता से इसे सुना जा सकता है। ओके। नेक्स्ट डब साउंड यानी S2 साउंड, इसे देखेंगे। प्रोड्यूस्ड व्हेन सेमिलूनर वाल क्लोज्ड, यानी ये कब प्रोड्यूस हो रहा है? सेमिलूनर वाल के बंद होने पे। तो सेमिलूनर वाल देखिए कहाँ पे? ये हमारे हार्ट के वेंट्रिकल में प्रेजेंट होता है, ये आपका सेमिलूनर वाल। ओके। तो ये कब प्रोड्यूस हो रहा है डब साउंड? सेमिलूनर वाल के क्लोज्ड होने पे। नेक्स्ट देखते हैं, इट इज़ शॉर्ट शार्प एंड हाई पिच्ड साउंड, यानी ये क्या है? इसकी जो पिच्ड है वो हाई है, यानी ये साउंड का जो पिच्ड होगा वो हाई होगा लेकिन शॉर्ट टाइम, यानी ये पिच्ड इंटेंसिटी तो इसकी हाई होगी लेकिन ये कम समय के लिए होगा। नेक्स्ट क्या है? इट इज़ आल्सो हियर्ड बाई स्टेथोस्कोप, यानी इसे भी स्टेथोस्कोप की सहायता से सुना जा सकता है। अब नेक्स्ट देखिए, थर्ड एंड फोर्थ साउंड, तो इसे भी देख लेते हैं। दीज आर कॉमन साउंड ऑफ हार्ट, यानी ये हृदय के साधारण यानी कॉमनली जो कॉमन साउंड होता है वो, यानी थर्ड एंड फोर्थ साउंड जो है वो हृदय के कॉमन साउंड है। अब इसे देखते हैं। प्रोड्यूस ड्यूरिंग ब्लड फिलिंग इन वेंट्रिकल्स, यानी ये कब प्रोड्यूस हो रहा है? जब वेंट्रिकल्स में ब्लड भर रहा है यानी फिल हो रहा है। जब वेंट्रिकल में ब्लड फिल होता है तब भी थर्ड एंड फोर्थ साउंड प्रोड्यूस होते हैं। नेक्स्ट, थर्ड साउंड इज हियर्ड ओनली इन चिल्ड्रेन एंड एथलेटिक्स बाय स्टेथोस्कोप। जो थर्ड साउंड होता है वो केवल चिल्ड्रेंस और एथलीट्स में ही सुना जा सकता है स्टेथोस्कोप की सहायता से। और ये जो फोर्थ साउंड होता है, फोर्थ साउंड इज हियर्ड बाय यूज ऑफ स्टेथोस्कोप ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन, यानी पैथोलॉजिकल कंडीशन क्या होता है? यानी डिजीज कंडीशन। यानी जो फोर्थ साउंड होता है वो केवल डिजीज कंडीशन में इसे सुन सकते हैं। किसके सहायता से? स्टेथोस्कोप की सहायता से। यानी नॉर्मली ये जो साउंड होता है वो सुनाई नहीं देता है, ये केवल पैथोलॉजिकल कंडीशन में इसे सुना जा सकता है स्टेथोस्कोप की सहायता से। अब देखिए, ये एक मरमर साउंड होता है, ये कब प्रोड्यूस होता है? ये भी हार्ट का ही साउंड है। ये प्रोड्यूस देखिए कब होता है? इट इज प्रोड्यूस व्हेन आवर हार्ट डज नॉट वर्क प्रॉपरली, यानी जब हमारे हार्ट यानी हार्ट के वाल्स जो हैं वो प्रॉपरली वर्क नहीं करते हैं तब ये साउंड प्रोड्यूस होता है। तो ये हमने देख लिया हार्ट के चारों साउंड, और ये मरमर साउंड। मरमर साउंड देखिए कब प्रोड्यूस हो रहा है? इट इज़ प्रोड्यूस व्हेन आवर हार्ट डज नॉट वर्क प्रॉपरली, यानी जब हमारा हृदय अच्छी तरीके से काम नहीं करता है तब ये मरमर साउंड प्रोड्यूस होता है। तो दोस्तों, ये हमने इस वीडियो में हार्ट के साउंड को पढ़ लिया। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स।